नमस्कार दोस्तों, जोहार, गुड मॉर्निंग। अभी सुबह का टाइम है। आप देख सकते हैं ये झारखंड का मौसम कितना ख़राब है। ये मौसम आज 5 दिन से ख़राब किया जा रहा है। ये देख सकते हैं मौसम कितना ख़राब है, जिसके चलते किसानों की धान की इतनी बर्बादी हो रही है, किसानों का इतना नुकसान हो रहा है। मैं सरकार से आग्रह करता हूँ कि किसानों के की जो नुकसान हुई है उनका भरपाई किया जाए। देख सकते हैं जब 5 दिन के बारिश में धान का कितना नुकसान किया गया है। देख सकते हैं मौसम कितना ख़राब है। आज 5 दिन से ख़राब है मौसम। देखिए